हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। बहुत ज़्यादा ठंड है, ठंड इतनी ज़्यादा है, मज़ा आ रहा है। मैं जब इंडिया में था ना, मुझे बस ये होता था लाइक यार ठंड ज़्यादा होए। हमारे यहाँ पे ज़्यादा विंटर्स ज़्यादा नहीं आते ना, तो मुझे ये होता था कि ठंड ज़्यादा पड़े। और भगवान ने भी कहा ये ले तू ठंडी जगह पे जा। और एक्सट्रीम ठंड, भाई कोई लिमिट नहीं है, इतनी ठंड है, मज़ा आता है। बट हाँ, मैं इंजॉय कर रहा हूँ यहाँ की ठंड को, बहुत मज़ा आ रहा है। चलो फिर आज का दिन स्टार्ट करते हैं और मिलते हैं हम आपसे थोड़ी देर में। तो मैं आ गया था अपने काम से, मैं फ्री हुआ जैसे ही मुझे कान्या का कॉल आ गया कि वो कॉलेज आई हुई है और वो कहती कि मैं बस फ्री हो रही हूँ, प्लीज़ मुझे लेने आ जाए। तो मैंने कहा चलो मैं उसको पिकअप कर लेता हूँ। अब मैं उसे लेने आया हूँ उसके कॉलेज, तो मैं आपको दिखाता हूँ कॉलेज। आप देख सकते हो, ये आ रही है कान्या। Hi guys, welcome to our channel. सो आप यार पागल ही हो चुकी हूँ मैं। क्लास ऑनलाइन थी और मैं क्लास में जाके देख रही हूँ कोई आया ही नहीं। कोई आया नहीं? क्यों? ऑनलाइन थी ना क्लास। मैं इतनी ठंड में सुबह से यहाँ पे आई, इतनी क्लास ऑनलाइन थी और तुझे पता ही नहीं था? नहीं यार, प्रोफेसर ही पता नहीं कैसी चीज है। सुबह अनाउंसमेंट आ रही है 10 बजे, 12 बजे क्लास। चलो अच्छी बात है, इस बहाने आज कान्या जल्दी तो उठी होगी गाइस मैं सुबह रेडी होकर के आने के लिए। गाइस मैं सुबह 5 बजे तो सोई हूँ, अब 12 बजे क्लास थी, 10:30 बजे फिर उठना पड़ा, 5 घंटे सोई हूँ। चलो दोस्तों, अब हम चलते हैं घूमी घूमी करने। देखो हमारे यहाँ पे कितनी ज़्यादा स्नो हो रखी है, ये देखो कितना क्लियर वेदर है। फ्रेंड्स हम आ गए, देखो कहाँ, इट्स अ मैक्लेरन पार्क। वादियाँ, बर्फ की वादियाँ बेसिकली, या बर्फ की वादियों में आ गए हम। आप देख सकते हो हर तरफ बर्फ ही बर्फ, इतनी स्नो है। और ये जो आज थोड़ा सा आपको, आज जो आपको इतना ये सनी दिख रहा है ना, ये ना तूफान के आने से पहले की शांति है ये। फ्रेंड्स यहाँ पे ना स्नो स्टॉर्म आने वाला है और बहुत ज़्यादा कह रहे हैं कि बहुत ज़्यादा आएगा। ना यहाँ थोड़ा सा ठीक है, इस साइड ना बहुत ठंड हो रही है। मज़ा आ रहा है ना? मर गई। मज़ा आ रहा है बहुत ज़्यादा, बट ठंड यार का ना। इसको वो करते ही इधर आ स्नोमैन नहीं, पत्थर है ये, पत्थर है। मैं सोच रहा था ये इसके मारो बड़े पत्थर है। नहीं, चलो हम बड़े वाले पत्थर को वो करेंगे करा। तू इधर आ, कैमरा पकड़। ये हिलेगा नहीं है मुझे लगा ये हिल जाएगा। भाई ये भी पत्थर ही है,
नहीं, ये किसी ने स्नोमैन के लिए बेस बनाया है। मैं बहुत मारती हूँ अगर तेरे ऊपर मारा तो। यार बहुत ज़्यादा मेरे हाथ में मैंने हाथ में लिया, बट ये ना, ये इन्होंने ना उसके आइस स्कीइंग के लिए ना वो कर रखा है, हार्ड है ये, लाइक प्लेन कर रखी है। ये वाला हार्ड है, उस उधर तरफ ठीक है। ऑपोजिट साइड वो है। ये मेरे हाथ जम रहे हैं। मेरे 1 मिनट के लिए मेरे को वार्म करना पड़ेगा अपने हाथों को। मम्मी धूप तो ऐसे निकल रही है जैसे पता नहीं कितनी गर्मी पड़ रही हो। वाओ, देखो हर तरफ स्नो ही स्नो है। और ये जो आप देख रहे हो ना सामने, सूरज चाचू, ये भी थोड़ी देर के लिए ही है बस। आज यहाँ पे स्नो स्टार्ट हो जाएगी और बहुत ज़्यादा स्नो होने वाली है। पहले ही ना यहाँ पे ना अलर्ट आ जाता है स्नो के लिए। सो यार मेरे को ना थोड़ा सा रुक रुक करके, इतनी ठंड है ना तो थोड़ा सा बोलने में हो रहा है। अभी तो ये कैमरे में कैप्चर कर रहा हूँ मैं कि मेरे ऊपर बर्फ़ से वॉर कर रही है ये, बट मज़ा आ रहा है यार। और तुम पे कर रही हो, मेरे हाथों पे बार हो रहे हैं। आंटी को बोलो, आंटी आ जाओ, मज़ा आ रहा है, बहुत ज़्यादा मज़ा आ रहा है। मुझे बहुत तेज भूख लग रही थी तो मैं आ गया। हमारे यहाँ पे ना मेरे घर के थोड़ा पास में ही यहाँ पे पैटीज़ मिलती है, बिल्कुल इंडियन स्टाइल पैटीज़। बट आज पैटीज़ ख़त्म हो गई थी और मुझे भूख लग रही थी तो मैं बाहर बहुत तेज स्नो हो रही है, काइंड ऑफ स्नो स्टॉर्म कह सकते हो। मुझे बहुत तेज भूख लग रही थी तो मैं इधर आया तो पैटीज़ खाने था, बट मुझे मिला क्या, वो देख सकता हूँ, समोसा। और मैं खा रहा हूँ समोसे। मैं यहाँ का समोसा फर्स्ट टाइम खा रहा हूँ। कान्या को कुछ काम था इसलिए कान्या मेरे साथ नहीं है, उसको वो अपने काम से गई हुई है। मैंने खा लिया है समोसा जो कि बिल्कुल भी अच्छा नहीं था, बट मुझे भूख लग रही थी बहुत तेज, मैंने खा लिया। अब चलते हैं, अब मैं आपको दिखाता हूँ बाहर के हालात। विदाउट हुड करे यहाँ पे निकलना बहुत मुश्किल काम है। अब जैसा कि आप देख सकते हो, सी बहुत ज़्यादा स्नो हो रही है। थोड़ी देर बाद आपको यहाँ सारे में स्नो दिखेगी। सी हमारे यहाँ पे होते हैं ATM ड्राइव थ्रू, और तुम यहाँ देख सकते हो हमारे यहाँ पे भी अपने इंडिया जैसा सीन होता है। ड्राइव थ्रू ATM है, उसके बाद भी अंकल उतर के यूज़ कर रहे हैं। देखो ऐसा सिर्फ इंडिया में नहीं होता कि इंडिया में ही ऐसे होता है, हर जगह पे होता है। मैंने एक सिर्फ ये ATM ड्राइव थ्रू की बात नहीं है, हर जगह पे ये काम होता है यहाँ पे। लाइक इंडिया वाला सीन यहाँ पे देखने को मिलता है। यू कैन सी हियर। यहाँ से फ्री होकर के वापस मिलता हूँ। मैंने बोला था ना कि तूफान आने से पहले का शांति थी वो, और अब आप देख सकते हो कितनी स्नो हो गई है फिर से। हमारे घर में कितनी ज़्यादा स्नो हो गई है,
ये हमारा बैक यार्ड है। देखो कितना ज़्यादा बर्फ़ का तूफ़ान आया है, बहुत ज़्यादा स्नो हुई है, बहुत ज़्यादा। पहले से ही ना यहाँ पे ना पहले से ही वार्निंग आ जाती है अगर इतनी स्नो होनी होती है। आप देख सकते हो जैसे कि बहुत ज़्यादा स्नो है। ये देखो अभी भी स्नो हो रही है, मज़ा आ रहा है स्नो में। मज़ा तो क्या यार, स्नो हटानी पड़ती है, बहुत काम बढ़ जाता है। जितनी स्नो हटानी पड़ती है उतना ही काम बढ़ जाता है। और वैसे ना ये जहाँ मैं रहता हूँ ना, ये एरिया थोड़ा सा नया है, अदरवाइज़ ना ये वॉकवे है। इस वॉकवे पे ना स्नो क्लीन रहनी चाहिए और इस घर की रिस्पॉन्सिबिलिटी है यहाँ की स्नो हटाना। और अगर कोई भी गिर जाए ये वॉकवे पे, वो इनको सू कर सकता है। सो हाँ, ये हटानी बहुत ज़्यादा ज़रूरी होती है। ये देखो कितनी ज़्यादा स्नो है, आप देख सकते हो। ये देखो मेरे पैर से देखो कहाँ पे आ रही है। सी मैन, बहुत ज़्यादा है। बट हाँ, स्नो, मैं तो अपनी स्नो हटा करके आया हूँ अब। बट हाँ, यहाँ पे बहुत सारे लोग ना ये स्नो हटा, लाइक ये एरिया न्यू है इसलिए बहुत सारे लोग नहीं हटा रहे हैं, बट हटानी पड़ती है। मैंने अभी तक यहीं पे देखा है जो ये स्नो नहीं हटा रहे हैं, अदरवाइज हर जगह आपको हटी मिलेगी स्नो। सो गाइज, अब करते हैं हम अपना ब्लॉग का एंड और अब हम मिलेंगे कल अपने नेक्स्ट ब्लॉग में विद कान्या। यस।